दोस्तों, आप सभी का हमारे फर्स्ट ब्लॉग में आप सभी का स्वागत है। तो आपको हमारी तरफ से नमस्कार दोस्तों। तो आज हम इस वीडियो में ये बताएंगे कि छोटे बच्चे को खांसी और जुकाम हो जाए तो क्या करना चाहिए। घरेलू नुस्खा बताएंगे आपको, तो आप सुनिए। तो आप आपके घर पे अवेलेबल होगी वो चीज़ें जो आप घर पे ही अपने नुस्खे को तैयार कर सकते हैं। तो आप 1 चम्मच राई का तेल ले लीजिए, जिसको सरसों का तेल बोला जाता है। वो सरसों का तेल ले लीजिए और एक दो दो तीन समझ लीजिए 2-3 लवंग ले लीजिए। लवंग को कूट करके उसको पाउडर बना लीजिए। पाउडर बनाने के बाद उसको पाउडर बना लिए। फिर उसके बाद उसको तेल में मिला करके उसको गुनगुना करके और बच्चे को 1-2-3 टाइम पिला दीजिए, तो बच्चे की खांसी सही हो जाएगी। ये नुस्खा आप अपना के देखिए। अगर आपको अच्छा लगे तो लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब करना ना भूलिए दोस्तों। तो चलिए यहीं पर हम अपने वीडियो को एंड करते हैं। तो बाय बाय दोस्तों।